आंधी आ रही है। और जबरदस्त आंधी आज गुरुग्राम में। मौसम बहुत लाजवाब हो गया है। गाइस गुरुग्राम में जो है बहुत मौसम ख़राब है और बहुत ज़्यादा तेज़ आंधी आ रही है आज। देख सकते हैं आसपास के एरिया में कितनी तेज़ हवाएं चल रही हैं, बारिश भी है और आंधी भी बहुत तेज़ आ रही है। देख सकते हो पेड़ों की हालत। मौसम एकदम लाजवाब हो गया है और ज़बरदस्त आंधी चल रही है।